you say what you believe in. And the fact is that many a times you end up getting into controversies as well. If you see any stark honesty in me, that is because there is no malice in it. I don't mind being honest, brutally honest about myself or somebody else. So I have nothing against music companies. I have nothing against T-Series. I have nothing against Z-Music. They are doing simply what a businessman should do. मुझे रमेश सरन ने कितने गाने गवाए फिल्मों में, उन्होंने कहा कि देख देख पापा तेरे को तो हमने अपने पावर दिखा दी, अभी हम तेरे को गाने दे सकते हैं चाहे तो तू हमारे लिए भी वर्जन कर दे. मैंने कहा रमेश जी, अगर मैं गुलशन जी के साथ में बेईमानी कर सकता हूँ तो आपके साथ में भी कर सकता हूँ. हाई, दिस इज सोनू निगम एंड यू वॉचिंग बॉलीवुड हंगामा. कीप वॉचिंग. Do you feel that this stark honesty that you have industry mein bahut hi cheezein log dhak ke chup ke jo hain rakhte hain aur diplomatic tarike se and samne kuch peeche kuch, the entire thing, but the fact is that you say what you believe in, and the fact is that many a times you end up getting into controversies as well. Ha, kyunki aur aapka kehne ka andaaz bhi aapka dilchasp hota hai, the way you are saying right now, which is I think very interesting. Kyunki malice nahi hai. If you see, it is against my nature. एंड मैं देखिए, मैं किसी रिलीजन को नहीं मानता और मैं सबको मानता हूँ. ना मानने का मतलब ये नहीं है, ना मानने का मतलब ये नहीं है कि यू नो कि अरे जब सब बकवास है. नहीं, मैं एक चीज को नहीं मानता, मैं हर चीज को मानता हूँ. स्पिरिचुअलिटी, वी हैव डिस्कस्ड बिफोर योर करेक्ट क्लोज. तो मेरे दिल में मैलिस नहीं है. मेरे किसी को, मैं किसी के बारे में बात करता हूँ तो मेरे जो मेरा अपनाए हुआ धर्म है उसके हिसाब से मैं किसी का मजाक नहीं उड़ाता कि अरे यार देखा ऐसा. व्हेन आई टेल अ स्टोरी, there has to be some truth in it, and despite that there wouldn't be any malice. So mere liye koi, main aapko ye baat bata bhi raha hu to usme koi malice wali baat hi nahi hai. Ye to ek kahani hai, sabki zindagi kai guzarti hai. Galti humne bhi bahut kar rakhi hai life mein, kya pata wo galtiyon ki saza humko ya to mil rahi ho ya mil chuki ho ya milne wali ho, hame kya pata. Main to karma ki theory ko manta hu in sab cheezon ko. To galti humne bhi ki hogi. So we are nobody to judge anyone. So if you see any stark honesty in me, that is because there is no malice in it. I don't mind being honest, brutally honest about myself or somebody else, because there isn't any contempt. The intent is not to ridicule or demean anybody. Right. This entire journey that you've had, we've discussed that quite a few times as well, that abhi aisa hota hai ki log Sonu Nigam ke gaane ka intezar karte hain ki that aayega and that we'll celebrate that, like Kulfi has just come. I think it's just a wonderful song. So let's talk about Kulfi. I think then we'll move on to the fact that why is it that you continue to do fewer songs, lesser songs, which even though your voice is so fresh that there's so much that people would want to tap into it. I think at this, I'm at the best. मेरे मैंने vocally मेरे हिसाब से अगर if जितना भी मुझे थोड़ा बहुत knowledge है, जो मैं आज गा रहा हूँ मैं नहीं कह रहा, मेरे सारे colleagues सब कह रहे हैं, जो मैं आज गाता हूँ वो मैं पहले नहीं गाता था. अगर when you revisit, अभी मैंने गाना गाया, एक फिल्म आ रही है सारे गामा की फिल्म है, यूडली फिल्म्स की एक है, उसका नाम मैं भूल गया. बहुत अच्छा गाना, बहुत ही अच्छा गाना, तो का अच्छा गाना. व्हेन आई वाज सिंगिंग द सॉन्ग, द पीपल हु वर पार्ट ऑफ द प्रोडक्शन टीम एंड डायरेक्शन टीम, दे वर सेइंग कि अब जो सोनू को हम सुन रहे हैं ये 15-20 साल पहले वाला, जब और उससे पहले वाला, जब मुझे रात दिन बस मुझे चा, क्योंकि वो लोग उसके भी फैन हैं, बट जो कॉन्शियस सुनते हैं वो कंपेयर करते हैं तो लगता है कि ये वाला जो है सोनू, इसको फाइनली अपनी जगह मिली है. मैं तो अब मैं थोड़ा समझ में आया म्यूज़िक. और मैंने एक बार बालामुरली कृष्ण जी के बारे में सुना था, उन्होंने कहा था कि अब जब सुर लगाना आया तो उम्र हो गई. तो म्यूज़िक तो ऐसी चीज़ है कि आता ही रहता है अगर आप उसमें लगे रहें तो. फॉर मी आई थिंक दिस इज़ द बेस्ट आई हैव बीन. बट फरीदून, आपको पता ही है कि म्यूज़िक बिजनेस हैज़ चेंज्ड. हाँ, एंड वी हैव टू अगेन टाइम टू बी ब्रूटली ऑनेस्ट. म्यूजिक कंपनीज हैव देयर सिंगर्स, दे प्रमोट द सिंगर्स, देन द सिंगर्स गेट कॉन्सर्ट्स, म्यूजिक कंपनीज गेट परसेंटेज ऑफ द कॉन्सर्ट्स. दिस इज नॉट बिकम द बिजनेस, एंड यू हैव टू एक्सेप्ट इट. देर आर पीपल हु डू नॉट स्पीक वेल अबाउट सच अ ट्रेंड. फॉर मी, इफ आई वर अ म्यूजिक कंपनी, आई वुड हैव डन द सेम थिंग. So I have nothing against music companies. I have nothing against T-Series. I have nothing against Z-Music. They are doing simply what a businessman should do. Get their own artists. Give them songs. Make them big. Push them. Promote them. Unki gaanon mein 20-25 million aayenge, to unko shows milenge. Shows milenge, usme se 40% 50% 30% unko companies ko milega.
It's a business decision proposition. For me, it is after so many years of being in the business, it won't be right of me to sign to one particular company now. See, I'm a newcomer. I cannot be a part of one company ki now abhi main kisi aur ke liye nahi gaunga. I'm too old in this business, maybe not old in age, but too old in this business to be subservient to a music company. Ki mere ko aap kaam doge to main aapko mere show ka paisa dunga. Kyunki main kisi ek company ki upaj hi nahi hu. Koi nahi keh sakte ki mujhe Sonu Nigam ko kisi ek ne banaya. Mujhe T series can I complete? Gulshan ji ke T series. To what about Saregama ZTV? अच्छा यू यू डिड द एंटायर सारे गामा ने मुझे बड़ा नहीं किया. आप कैसे बोल सकते हैं कि सारे गामा ने मुझे बड़ा नहीं किया? बहुत बड़ा हाथ है सारे गामा का. फिर मेरा पहला पॉप गाना किसने खड़ा किया? मैंगो साउंड ने किया. तू कभी जाने की बिजुरिया, तो क्या वो नहीं बोलेंगे कि मुझे सुनने को हमने बनाया? फिर करण जौहर भी बोल सकता है, सूरज जो मदम इसको मैंने दिया है, कल होना हो उसको मैंने दिया है, यू आर मे सोनिया उसको मैंने दिया है, अभी मुझ में कहीं इसको मैंने दिया है. कौन एक बोल सकता है कि मैं किसी एक की उपज नहीं हूँ? सोनी टीवी बोल सकता है कि मैंने इंडियन आइडल हमने इसको किया, तो हमने ही इज़ बीन इंडियन आइडल judge for so long. I am not one person's product, so they have to understand that they cannot own Sonu Nigam. Multiple people can own it. Kisi ne initiate kiya, kisi ne push kiya, koi kahin aur lekar jagaya, kisi ne kahan se utha ke kahan kiya. So I always say that I cannot be a part of one music company or one house as such, because I have been involved in too many things. टेलीविजन मैंने जितना किया, शुरू तो मैंने किया टेलीविजन का, देखा जाए तो म्यूजिशियन में तो टेलीविजन किसी ने किया नहीं था सिवाय मेरे. जी जी, अब तो सब कर रहे हैं, पर शुरू तो मैंने किया था. सो अब आप सोचिए कि मैं टी सीरीज से बड़ा हुआ या जी टी वी से बड़ा हुआ, कॉन्फ्लिक्ट है. दोनों कह सकते हैं, सारे गामा वाले भी कह सकते हैं कि सारे गामा इसने हमारा किया हुआ है, हालांकि नाम मेरा दिया हुआ है, कॉन्सेप्ट हमारा किया हुआ है, पर वो बोल सकते हैं कि प्लेटफॉर्म हमारा है. टी सीरीज वाले भी बोल सकते हैं. तो आप बताइए कौन किसको मैं क्रेडिट दूं ज्यादा? दोनों को देता हूं. नो एब्सोल्युटली, बट व्हेन वी एंटर द योर हाउस, गुलशन जी इज फोटो हैज ऑलवेज, वो तो मेरा उनसे प्यार है और मेरा उनसे एप्रिसिएशन है इस चीज का कि यू नो, एक तो उनसे मेरी मुलाकात तब हुई थी जब मैं 18 साल का था, पहली बात तो ये है. दूसरा, मैंने उनकी तरफ जो ईमानदारी दिखाई थी, उन्होंने मुझसे कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं किया था. उन्होंने सिर्फ ये कहा था कि आप फिल्मों में गाएं, पर आप प्राइवेट किसी और का मत गाइए. उन्होंने ठीक, नो प्रॉब्लम. मैंने 5 साल के साथ में काम किया जब वो जिंदा थे. मैंने कभी भी किसी के पास प्राइवेट गाना नहीं गाया. मुझे रमेश शरण ने कितने गाने गवाए फिल्मों में. उन्होंने कहा कि देख देख पापा, तेरे को तो हमने अपने पावर दिखा दी, अभी हम तेरे को गाने दे सकते हैं चाहे, तो तू हमारे लिए भी वर्जन कर दे. मैंने कहा रमेश जी, अगर मैं गुलशन जी के साथ में बेईमानी कर सकता हूँ, तो आपके साथ में भी कर सकता हूँ. इसलिए आप मुझसे उम्मीद नहीं करना, एंड अगर मैं करूँ तो आपको बुरा लगना चाहिए इस बात का कि गुलशन जी के साथ में अगर मैं चीटिंग कर रहा हूँ, और फिर तो आपके साथ तो मैं किसका हुआ फिर? तो मेरी फितरत में चीटिंग है इसका मतलब. मैं नहीं हो पाऊंगा, मैंने होगा नहीं सर. जब तक तो गुलशन जी मेरे साथ में कुछ बुरा नहीं करते, तो तब तक मैं उनकी कंपनी छोड़ूंगा नहीं. जब इनकी इनका अकस्मात देहांत हो गया, उसके बाद में मैग्नेसॉन मुझे मिली, फिर मैग्नेसॉन में शशि गोपाल मेरे पास में आए, देन तू कब जाने की तू, दैट प्लेज अ बिग रोल इन माय करियर. तुझे लागे ना जा रही है बिजुरिया, so that plays a big role in my career too. So I would not say Magna Sound has played any less role than anybody else. It has catapulted me into private music scene. Deewana to baad mein hai. Encash T series ne kiya mere private album ke jo mera jo main ekdam catapult hua tha, usko T series ne encash kiya. Start Magna Sound ne kara hai. Hi, this is Sonu Nigam and you're watching Bollywood Hungama. Keep watching.